नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका भारत एजुकेशन यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम एयूटेरिया प्रैक्टिस सेट 7 को प्रश्न को जानेंगे और यह जो प्रश्न है यह बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रश्न है और यह जो है क्वेश्चन बेल्ट्रॉन परीक्षा के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, अभी एयूटेरिया का प्रैक्टिस सेट चल रहा है, इसके बाद जो है बेल्ट्रॉन द्वारा जो परीक्षा लिया जाएगा उसका संभावित प्रश्न जो है हम आपको बताएंगे। और यह चैनल जो है आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यदि इसको सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि वीडियो जो है सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो चलिए दोस्तों, हम प्रश्न की ओर चलते हैं और जानते हैं प्रैक्टिस सेट को। तो पहला प्रश्न है, स्पेसिंग ऑप्शन का उपयोग क्या होता है। दोस्तों, स्पेसिंग ऑप्शन का उपयोग जो है हम पाठ के बीच की खाली जगह को संशोधित करने के लिए स्पेसिंग ऑप्शन का यूज करते हैं। इसका सही ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सीपीयू किसे कहते हैं। दोस्तों, सीपीयू जो है कंप्यूटर की ब्रेन कहते हैं या कंप्यूटर का दिमाग कहते हैं। तो इसका सही उत्तर जो है ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, पावर पॉइंट में किस कमांड का प्रयोग करके समीकरण को स्लाइड में इंसर्ट किया जा सकता है। दोस्तों, पावर पॉइंट में किस कमांड का प्रयोग करके समीकरण को स्लाइड में इंसर्ट किया जा सकता है। तो इसका सही उत्तर जो है इक्वेशन होगा। यानी पावर पॉइंट में हम इक्वेशन कमांड का प्रयोग करके समीकरण को स्लाइड में इंसर्ट कर सकते हैं। इसका सही ऑप्शन सी होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, इंटरनेट से संबंधित एफटीपी शब्द का पूरा मतलब क्या होता है। दोस्तों, एफटीपी शब्द का फुल फॉर्म जो है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल होता है। यानी ऑप्शन सी राइट होगा। आगे है, विभाजित डिवाइड करने के लिए प्रतीक क्या है। यानी डिवाइड करने के लिए सिंबल क्या है। तो दोस्तों, इसका डिवाइड करने के लिए जो है बी वाला ऑप्शन सही है। यानी इसका बी ऑप्शन राइट है। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर में सीपीयू का पूरा नाम क्या होता है। दोस्तों, सीपीयू का फुल फॉर्म जो है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है। यानी ऑप्शन ए राइट होगा। अगला प्रश्न है, पावर पॉइंट में सभी प्रेजेंटेशन विभाजित होते हैं। पावर पॉइंट में सभी प्रेजेंटेशन विभाजित होते हैं। किसमें विभाजित होते हैं। तो प्रेजेंटेशन जो है स्लाइड्स में विभाजित होते हैं। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स में स्थित नहीं है। तो दोस्तों, इनमें से पेज सेटअप डायलॉग बॉक्स जो है वह पेज ब्रेक प्रीव्यू में उपस्थित नहीं है। इसका ऑप्शन बी राइट होगा। अगला प्रश्न है, आप चुनकर शॉर्ट डायलॉग बॉक्स खोल सकते हैं। यानी दोस्तों, आप किसे चुनकर शॉर्ट डायलॉग बॉक्स खोल सकते हैं। तो इसमें ऑप्शन जो है इसका राइट उत्तर जो है डाटा हो जाएगा। यानी डाटा को चुनकर आप शॉर्ट डायलॉग बॉक्स को खोल सकते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 7 में किस टूल का उपयोग किया जाता है जब आप किसी छवि को दस्तावेज में डालना चाहते हैं। तो इसका राइट उत्तर जो है दोस्तों ऑप्शन ए होगा। यानी इंसर्ट पिक्चर। इंसर्ट पिक्चर करके हम किसी भी चित्र को या छवि को दस्तावेज में लगा सकते हैं। तो इसका राइट उत्तर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला 5G नेटवर्क शुरू करने वाली कंपनी कौन सी है। भारत का पहला 5G नेटवर्क शुरू करने वाली कंपनी कौन सी है। दोस्तों, 5G का भारत में शुरुआत करने वाली कंपनी जो है एयरटेल है। यानी ऑप्शन इसका डी राइट होगा। अगला प्रश्न है, प्रिंटर का मुख्य कार्य क्या है। प्रिंटर का मुख्य कार्य क्या है। दोस्तों, प्रिंटर का मुख्य कार्य जो है छवियों को प्रिंट करना। ऑप्शन सी राइट होगा।
अगला प्रश्न है, पावर पॉइंट के किस टैब में एक्शन बटन का ऑप्शन होता है? पावर पॉइंट के किस बटन में एक्शन बटन का ऑप्शन होता है? दोस्तों, एक्शन बटन का ऑप्शन जो है इंसर्ट में होता है, यानी ऑप्शन सी राइट होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, ईमेल पते के दो भाग कौन से हैं? ईमेल पते के दो भाग कौन से हैं? तो दोस्तों, ईमेल पते के दो भाग जो हैं, यूजर नेम एंड डोमेन नेम, यही ईमेल के दो भाग हैं। इसका राइट ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, सेल में डेटा दर्ज करने के लिए निम्न में से किस विधि का उपयोग किया जाता है? सेल में डेटा दर्ज करने के लिए दोस्तों किस विधि का उपयोग किया जाता है? तो इसका राइट उत्तर जो है ESC कुंजी दबाकर हम सेल में डेटा दर्ज करने का कार्य करते हैं। इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला है, नया डॉक्यूमेंट तैयार करने की शॉर्टकट की क्या है? दोस्तों, नया डॉक्यूमेंट तैयार करने की शॉर्टकट की जो है वो है Ctrl+N, यानी Ctrl+N हम दबाएंगे तो नया डॉक्यूमेंट हमें मिल जाता है। तो इसका राइट उत्तर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, थर्मल प्रिंटर किस प्रकार काम करता है? दोस्तों, थर्मल प्रिंटर जो है थर्मल पेपर का उपयोग करके काम करता है, यानी ऑप्शन डी राइट होगा। अगला प्रश्न है, इंटरनेट पर उपलब्ध सॉफ्टवेयर बग की निःशुल्क मरम्मत को क्या कहा जाता है? यानी इंटरनेट पर उपलब्ध सॉफ्टवेयर बग की निःशुल्क मरम्मत को क्या कहा जाता है? दोस्तों, इसे हम पैच कहते हैं। इसका राइट उत्तर जो होगा डी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, MS पावर पॉइंट में होम टैब का रिबन कितने भागों में बांटा गया है? दोस्तों, होम टैब का जो रिबन है वह 6 भागों में बांटा गया है। तो इसका राइट उत्तर ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल एक कैसा प्रोग्राम है? माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल एक कैसा प्रोग्राम है? दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो है वह स्प्रेडशीट है, यानी ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, मेल मर्ज क्या है? दोस्तों, मेल मर्ज जो है डेटाबेस से डेटा को मिलाना, यही मेल मर्ज है, यानी ऑप्शन बी राइट होगा। अगला प्रश्न है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में कितने प्रिंट हेड होते हैं? डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में कितने प्रिंट हेड होते हैं? तो दोस्तों, इसमें मात्र एक प्रिंट हेड होते हैं, यानी ऑप्शन ए राइट होगा। अगला प्रश्न है, पावर पॉइंट में पहली स्लाइड पर आने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है? पावर पॉइंट में पहली स्लाइड पर आने के लिए हम किस शॉर्टकट का इस्तेमाल करते हैं? तो दोस्तों, पहली स्लाइड पर आने के लिए हम Ctrl+Home का यूज करते हैं, यानी ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी सेवा पृथ्वी का 3D दृश्य प्रदान करती है? निम्नलिखित में से कौन सी सेवा पृथ्वी का 3D दृश्य प्रदान करती है? तो इसका सही उत्तर जो है गूगल अर्थ होगा, यानी गूगल अर्थ जो है पृथ्वी का 3D दृश्य प्रदान करती है। राइट उत्तर ऑप्शन सी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, MS एक्सेल में बनी फाइल का डिफॉल्ट नाम क्या होता है? MS एक्सेल में बनी फाइल का डिफॉल्ट नाम क्या होता है? तो दोस्तों, MS एक्सेल में बनी फाइल का डिफॉल्ट नाम जो है book1 होता है, यानी ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं दोस्तों, MS Word 7 में फाइल को खोलने, सेव करने और बंद करने संबंधित कमांड में होती है। दोस्तों, MS Word में फाइल को खोलने, सेव करने और बंद करने की कमांड जो है कहां होती है? तो वह जो होता है ऑफिस बटन में होता है, यानी ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, कंप्यूटर की मानव मशीन भाषा क्या है? कंप्यूटर की मानव मशीन भाषा जो है दोस्तों वह बाइनरी है, यानी ऑप्शन सी राइट होगा। अगला प्रश्न है, स्लाइड शो ऑप्शन किस मेनू में होता है? दोस्तों, स्लाइड शो मेनू है वह किस मेनू में होता है? स्लाइड शो ऑप्शन। तो स्लाइड शो ऑप्शन जो है
हम व्यू मेन्यू में देख सकते हैं, यानी ए ऑप्शन राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, एक्सेल के सेल एड्रेस में होता है, यानी एक्सेल के सेल एड्रेस में क्या होता है? तो दोस्तों पहले कॉलम और रो का नाम होता है। एक्सेल के सेल एड्रेस में पहले कॉलम और रो का नाम होता है। इसका सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्टिकल स्क्रॉल बार का क्या काम होता है? दोस्तों वर्टिकल स्क्रॉल बार का क्या काम होता है? तो इसका मुख्य कार्य जो है डॉक्यूमेंट को ऊपर और नीचे खिसकाना होता है। स्क्रॉल बार का मुख्य कार्य जो है डॉक्यूमेंट को ऊपर और नीचे खिसकाना होता है। इसका राइट उत्तर ऑप्शन ए होगा। अगला प्रश्न देखते हैं, कंप्यूटर भाषा क्या होती है? तो कंप्यूटर भाषा जो है दोस्तों एक प्रोग्रामिंग भाषा होती है। इसका राइट उत्तर ऑप्शन सी सही होगा। अगला प्रश्न है, आप स्लाइड शो को कैसे रोक सकते हैं? आप स्लाइड शो को कैसे रोक सकते हैं? तो इसका सही उत्तर जो होगा, एस्केप बटन को दबाकर हम स्लाइड शो को रोक सकते हैं। इसका राइट उत्तर बी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, गुप्त कुंजी एन्क्रिप्शन को और किस नाम से जाना जाता है? गुप्त कुंजी एन्क्रिप्शन को और किस नाम से जाना जाता है? तो गुप्त कुंजी एन्क्रिप्शन को हम प्राइवेट एन्क्रिप्शन के नाम से जानते हैं। तो इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, एमएस एक्सेल में बोल्ड करने के लिए शॉर्टकट की उपयोग में ली जाती है। दोस्तों एमएस एक्सेल में बोल्ड करने के लिए शॉर्टकट की जो है Ctrl+B का इस्तेमाल करते हैं। एमएस एक्सेल में भी इस्तेमाल होता है और एमएस वर्ड में भी Ctrl+B बोल्ड करने के लिए हम करते हैं। इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, डॉक्यूमेंट में टाइप करते समय गलत शब्द को ऑटोमेटिक सही करने वाले फंक्शन को क्या कहते हैं? डॉक्यूमेंट में टाइप करते समय गलत शब्द को ऑटोमेटिक सही करने वाले फंक्शन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों ऑटोमेटिक सही करने वाले फंक्शन को हम ऑटो करेक्ट कहते हैं, यानी ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, कंप्यूटर के प्रमुख पोर्ट होते हैं। कंप्यूटर के प्रमुख पोर्ट क्या होते हैं? तो दोस्तों कंप्यूटर के मुख्य पोर्ट जो हैं यूएसबी, एचडीएमआई और VGA, यही मुख्य पोर्ट होते हैं, यानी ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, यदि आप स्लाइड का क्रम बदलना चाहते हैं तो आप किस व्यू ऑप्शन का यूज करेंगे? यदि आप स्लाइड्स का क्रम बदलना चाहते हैं तो आप किस व्यू ऑप्शन का यूज करेंगे? तो दोस्तों स्लाइड्स का क्रम बदलने के लिए जो है स्लाइड सॉर्टर व्यू का उपयोग हम करते हैं, यानी ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी भी वेबसाइट का पहला पेज क्या होता है? दोस्तों किसी भी वेबसाइट का पहला पेज जो है होम पेज कहलाता है। इसका राइट उत्तर ऑप्शन ए होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, एक्सेल में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज होता है। एक्सेल में डिफॉल्ट फॉन्ट साइज क्या होता है? तो दोस्तों इसका डिफॉल्ट फॉन्ट साइज जो है 11 होता है, यानी ऑप्शन ए जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, पेज मार्जिन क्या होता है? पेज मार्जिन क्या होता है? दोस्तों पेज मार्जिन जो है पेज के ऊपरी और निचली किनारों की दूरी होती है। पेज मार्जिन जो है पेज के ऊपरी और निचले किनारों की दूरी होती है, यानी इसका ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, किसे संचार डिवाइस के रूप में वर्णित किया गया है? किसे संचार डिवाइस के रूप में वर्णित किया गया है? तो दोस्तों नेटवर्क कार्ड को संचार डिवाइस के रूप में वर्णित किया गया है। इसका राइट उत्तर सी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, स्लाइड के एग्जिट और इंटर के लिए मोशन इफेक्ट अप्लाई करने के लिए आप कौन से फीचर का इस्तेमाल करेंगे? स्लाइड के एग्जिट और इंटर के लिए मोशन इफेक्ट अप्लाई करने के लिए आप कौन सी फीचर का इस्तेमाल करेंगे? तो दोस्तों हम इसमें स्लाइड ट्रांजिशन का इस्तेमाल करेंगे। इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन डी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, इनमें से किस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल वेब पेज को देखने के लिए किया जाता है? किस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल
वेब पेज को देखने के लिए किया जाता है। दोस्तों सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल जो है हम देखने के लिए जो करते हैं इंटरनेट ब्राउजर का इस्तेमाल करते हैं, यानी ऑप्शन इसका ए सही होगा। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों, एक्सेल में दिए गए न्यूमेरिक डाटा वैल्यू की एब्सोल्यूट ज्ञात करने के लिए किस फंक्शन का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों वैल्यू की एब्सोल्यूट ज्ञात करने के लिए हम जो है एबीएस का उपयोग करते हैं, यानी इसका ऑप्शन जो है ए राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 7 में किस कमांड का उपयोग किया जाता है जब आप किसी टेक्स्ट को अन्यत्र प्रतिलिपि करना चाहते हैं। दोस्तों अन्यत्र प्रतिलिपि करने के लिए जो है हम कॉपी का इस्तेमाल करते हैं, यानी एक बार कॉपी कर लेंगे तो हम कई बार उस पे जो है पेस्ट कर सकते हैं, यानी उसका प्रतिलिपि हम बना सकते हैं। इसका राइट उत्तर जो है ए होगा। अगला प्रश्न है, एमएस एक्सेल में रो को इंसर्ट करने के लिए किस शॉर्टकट की का उपयोग किया जाता है। दोस्तों एक्सेल में रो को इंसर्ट करने के लिए हम Alt+I+R का उपयोग करते हैं, यानी ऑप्शन डी राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक वैलिड डाटा टाइप नहीं है। निम्न में से कौन सा एक वैलिड डाटा टाइप नहीं है। तो दोस्तों इनमें से वैलिड डाटा टाइप नहीं है वो है कैरेक्टर, यानी राइट ऑप्शन इसका जो है ए हो जाएगा। नेक्स्ट है, मेल मर्ज का उपयोग किसके द्वारा किया जाता है। मेल मर्ज का उपयोग किसके द्वारा किया जाता है। तो दोस्तों मेल मर्ज का उपयोग जो है विद्यालय में भी होता है, व्यवसाय में भी होता है, सरकारी क्षेत्र में भी होता है, यानी ऑप्शन डी इसका राइट होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, डॉट मैट्रिक्स किस उपकरण की किस्म है। डॉट मैट्रिक्स जो है किस उपकरण की किस्म है। तो डॉट मैट्रिक्स जो है दोस्तों वह प्रिंटर की किस्म है, यानी ऑप्शन ए राइट होगा। अगला प्रश्न है, पावर पॉइंट में हर स्लाइड में एक जैसी फॉर्मेटिंग करने के लिए इनमें से किस ऑप्शन का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों पावर पॉइंट में हर स्लाइड में एक जैसी फॉर्मेटिंग करने के लिए जो है हम स्लाइड मास्टर का उपयोग करते हैं, यानी ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों, ज्यादातर सोशल मीडिया वेबसाइटों पर किस चीज की जरूरत होती है। ज्यादातर सोशल मीडिया वेबसाइटों पर किस चीज की जरूरत होती है। तो दोस्तों ईमेल एड्रेस की हमें सख्त जरूरत होती है। सोशल मीडिया वेबसाइटों पर जो है हमें ईमेल एड्रेस की जरूरत होती है, यानी ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सेल में किए गए फॉर्मेटिंग को क्लियर करने के लिए हम क्या करेंगे। सेल में किए गए फॉर्मेटिंग को क्लियर करने के लिए हम क्या करेंगे। तो दोस्तों हम क्लियर फॉर्मेट का यूज करेंगे, यानी ऑप्शन सी राइट होगा। अगला प्रश्न है, कैसे टेक्स्ट को अन्य एक जगह पर लिंक किया जा सकता है। दोस्तों कैसे टेक्स्ट को अन्य एक जगह पर लिंक किया जा सकता है। तो इसका सही उत्तर जो होगा दोस्तों क्रिएट हाइपरलिंक पर हम जाकर अन्य एक जगह पर लिंक किया जा सकता है, यानी इसका राइट उत्तर जो है ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कीबोर्ड शॉर्टकट ऑटोसम जो कई मानों को जोड़ने का एक तेज और आसान तरीका है को इंसर्ट करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों इसे इंसर्ट करने के लिए जो है हम Alt+= का यूज करते हैं, यानी ऑप्शन डी इसका जो है सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, किस लैंग्वेज का उपयोग अपने नाम को एक बार लिखने के लिए किया जाता है। किस लैंग्वेज का उपयोग जो है अपने नाम को एक बार लिखने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों हम नाम लिखने के लिए एक बार जो है हम पाइथन का उपयोग करते हैं, यानी ऑप्शन ए राइट होगा। अगला प्रश्न है, अल्टा विस्टा क्या है। दोस्तों अल्टा विस्टा क्या है। तो अल्टा विस्टा जो है एक सर्च इंजन है, यानी ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में हमेशा बराबर चिन्ह से शुरू होता है। हमेशा बराबर चिन्ह से क्या शुरू होता है। तो दोस्तों
हम कभी भी फॉर्मूला लगाएंगे तो फॉर्मूला लगाने से पहले जो है इक्वल का प्रयोग करेंगे, यानी ऑप्शन बी राइट होगा। नेक्स्ट प्रश्न है दोस्तों, डॉक्यूमेंट में नया सेक्शन कैसे जोड़ें? डॉक्यूमेंट में नया सेक्शन कैसे जोड़ें? तो दोस्तों इंसर्ट टैब पर जाकर हम डॉक्यूमेंट में नया सेक्शन जोड़ सकते हैं। तो इसका राइट उत्तर जो है बी होगा। अगला प्रश्न है, कंप्यूटर के पहले प्रकार का नाम क्या है? कंप्यूटर के पहले प्रकार का नाम क्या है? दोस्तों कंप्यूटर के पहला प्रकार जो है उसे हम माइक्रो कंप्यूटर के नाम से जानते हैं, यानी ऑप्शन सी राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एक्सेल के अंदर A1 B1 C1 D1 ये सब क्या है? तो दोस्तों एक्सेल के अंदर ये जो है A1 B1 C1 D1 जो है यह सेल एड्रेस कहलाता है। तो इसका राइट उत्तर जो है बी हो जाएगा। दोस्तों यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाला वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे, एवं बेल्ट्रॉन जो है परीक्षा में काफी सहायता मिलेगा इन प्रश्नों के द्वारा। और दोस्तों हम जो है प्रैक्टिस सेट खत्म होने के बाद आप लोग के लिए संभावित क्वेश्चन लाएंगे जो आपके लिए काफी मददगार साबित होगा। धन्यवाद।